घर में कोई भी खाना बनाते हैं, धनिया की गार्निशिंग लगभग हर एक के साथ जाती है और फ्रेश धनिया की तो बात ही कुछ और है। सफलता पूर्वक हरा धनिया उगाने के लिए 2-3 चीजों का ध्यान रखें। सबसे पहले बीज। तो आप पंसारी की दुकान से या नॉर्मल ग्रोसरी स्टोर से धनिया की बजाय धनी खरीद के लाएं, जिनका साइज नॉर्मल धनिये से बारीक होता है। उनको क्रश कर लें किसी रोलिंग ऑब्जेक्ट की सहायता से। फिर आती है मिट्टी की बारी। तो मिट्टी में आप नॉर्मल मिट्टी ले लीजिए, बस वो चिकनी नहीं होनी चाहिए। अगर वो चिकनी है तो थोड़ी रेत मिला लीजिए। और इसके बाद बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीका है इसकी सोविंग का, जो मुझे किसी एक्सपर्ट ने अभी रिसेंटली बताया है।